हेलो मिस्टर सौरभ जी, आपके किसी खास दोस्त का कॉल आया है। मिस्टर सौरभ, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? जरा सा समय निकाल कर फ़ोन उठा लीजिए ना मिस्टर सौरभ जी। कोई बार बार कॉल कर रहा है आपको। हेलो मिस्टर सौरभ सर, प्लीज पिकअप द कॉल। कोई आपसे बात करना चाहता है मिस्टर सौरभ, जरा सा समय निकाल कर फ़ोन उठा लीजिए। प्लीज पिकअप द कॉल मिस्टर सौरभ जी।